Good morning, students. As you know, all lockdown is extended, so you will have to study here. If you do not have PDF of this book, you can download it from the link that is given in description. In your 11th class, I taught you introduction to C, advanced C, introduction of OOPS, computer network. In your 12th class, this is the second part. These chapters are given in the index. So your first chapter is introduction to data structure, and in this chapter you will have to cover the introduction part of data structure. Array, sorting, stack, linked list also the part of data structure, but in the first chapter you will cover only introduction part of data structure. So let's start chapter number 1. Here is C, introduction to data structure. Data structure, what do you understand by data? You know, I told you data is the value. You can say also data are simply values or sets of values, okay? Yeah, or other words mein bolo to ye hai, a data item refers to a single unit of values which can divide into sub items are called group items, okay? So and structure, here is a question. What is structure? The collections of data are frequently organized into a hierarchy of fields, records and the files is data structure. So if you see here, data structure is a way of collecting, organizing data in such a way that we can perform operation on these data in an effective way. Data structure is about rendering data elements in terms of some relationship. Means matlab wo jo data jo bhi hum organize karenge data wo ek relationship matlab ek dusre se related hoga. Wo kaise hoga? I will explain it. For better organization and storage, data structure is a logical and mathematical way of any organizing data. It's very important because generally data structure ko ye bola jata hai, it is said that the logical or mathematical model of a particular organization of data is called a data structure. What? The logical or mathematical model of a particular organization of a data is called a data structure, okay? So for example, we have data players named Virat and age 26. Here Virat is the string data types and 26 is the integer data type. These are types of data, okay? ये हम लोग 11th क्लास में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि डेटा टाइप्स क्या होते हैं, ओके? इंटीजर ये इनबिल्ट होते हैं, जैसे इंटीजर, रियल, ये सब इंटीजर है ना, ओके? ये सारे, ओके, रियल, कैरेक्टर, बूलियन, आगे भी आपके दिया होगा. सो तो इनको ये जो आगे देखो फर्दर दे रखा है, वी कैन कलेक्ट एंड स्टोर प्लेयर्स रिकॉर्ड्स इन अ फाइल और डेटाबेस एज अ डेटा स्ट्रक्चर. फॉर एग्जांपल, धोनी 30, गंभीर 31 एंड सहवाग 34. तो हियर फॉर द नेम ऑफ थ्री प्लेयर्स आर आल्सो गिवन, ठीक है, आर आल्सो गिवन. सो तो इन सबको हम लोग एक ऑर्गेनाइज कर सकते हैं पर्टिकुलर एक रिकॉर्ड के अंदर, एक रिकॉर्ड जो सिमिलर डेटा टाइप्स होंगे. जैसे एरे क्या है? एरे इज अ कलेक्शन ऑफ सिमिलर डेटा टाइप्स. 11th क्लास में हमने पढ़ा है इस चीज़ को, ठीक है? तो नेक्स्ट, लेट्स मूव नेक्स्ट टॉपिक. तो क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा स्ट्रक्चर. क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है? देखो, डेटा स्ट्रक्चर के जो टाइप्स हैं, देर आर टू टाइप्स ऑफ डेटा स्ट्रक्चर. पहला होता है सिंपल डेटा टाइप्स एंड सेकेंड है कंपाउंड डेटा स्ट्रक्चर, ओके? सी, सिंपल डेटा टाइप्स आर टू टाइप्स. फर्स्ट है एरे एंड सेकेंड है स्ट्रक्चर. एरे, व्हाट इज एरे?
आई टोल्ड यू एरे इज़ अ कलेक्शन ऑफ सिमिलर डेटा टाइप्स। इसमें क्या होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पहले तो क्या होता है कि एरे का टाइप हो जाता है कि भाई किस टाइप का एरे, और उसके बाद जो बिग ब्रैकेट होता है उसके अंदर हम उसका क्या लिख देते हैं, एरे का साइज़ लिख देते हैं। इस तरह से एरे का जो टाइप होता है, डेटा का जो टाइप एरे, वो क्या हो जाता है, उसका डिफाइन हो जाता है कि भाई डेटा किस तरह का है। एंड आगे उसका क्या हो जाता है, जो रिकॉर्ड है यानी साइज़, डेटा साइज़, जो उसका जो साइज़ है भाई एरे का क्या साइज़ रहेगा, वो आगे हम उसको जो बिग ब्रैकेट होता है उसके अंदर हम उसको डिफाइन कर लेते हैं। इस तरह से स्ट्रक्चर भी आगे, जो स्ट्रक्चर क्या होता है कि उसको ऑर्गेनाइज करते हैं हम डेटा को, तो वो स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि पर्टिकुलर एक मॉडल के अंदर। ओके भाई, ऑन अदर हैंड अगर हम बात करें, द स्ट्रक्चर शुड बी सिंपल इनफ दैट वन कैन इफेक्टिवली प्रोसेस द डेटा व्हेन नेसेसरी। जब भी डेटा की रिक्वायरमेंट हो, नेसेसरी हो, नीड हो, तुरंत हम डेटा को क्या कर सकें, एक्सेस कर सकें, यही क्या होता है, हमारा स्ट्रक्चर होता है। इफ़ यू टॉक अबाउट कंपाउंड डेटा स्ट्रक्चर, सिंपल डेटा स्ट्रक्चर कैन बी कंपाउंड इन वेरियस वे टू फॉर्म मोर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कॉल्ड कंपाउंड डेटा स्ट्रक्चर। सिंपल जो डेटा स्ट्रक्चर होता है उसमें तो जो डेटा ऑर्गेनाइज होता है सिंपल वे में होता है, मतलब ईजिली एक्सेस किया जाता है, और जो ऑपरेशन है, ऑल द ऑपरेशन ऑफ डेटा स्ट्रक्चर कैन बी परफॉर्म इन ईजी वे। ओके, बट इफ़ यू टॉक अबाउट कंपाउंड स्ट्रक्चर, समटाइम्स इट मे बी कॉम्प्लेक्स। ओके, बिकॉज उसमें क्या होता है कि हमें एड्रेस भी शो करना होता है, और मतलब आगे बहुत हम इसको जब एक्सप्लेन, जब ब्रॉड एक्सप्लेनेशन आगे जो आगे के चैप्टर्स में हम जब इसको रीड करेंगे तब ईजिली आप लोग जब देखोगे। तो कंपाउंड डेटा स्ट्रक्चर आर डिफाइंड टू टाइप्स, फर्स्ट है लीनियर डेटा स्ट्रक्चर एंड सेकेंड है नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। लीनियर देखो, वर्ड से ही समझ में आ रहा है, लीनियर, लीनियर मतलब जो लीनियर यानी लाइन में होते हों, जो सिक्वेंटली फॉलो करते हों एक दूसरे को, वो ही क्या होते हैं, लीनियर डेटा स्ट्रक्चर होते हैं। देखो, दीज डेटा स्ट्रक्चर आर सिंगल लेवल डेटा स्ट्रक्चर, एक ही लेवल होता है, लेवल समझ रहे हो ना, लेवल का मतलब होता है जैसे कि हमारे लेवल है, जैसे क्लासेस हैं, जैसे अभी तुम पिछले लास्ट ईयर यू आर इन 11th क्लास एंड नाउ यू आर इन 12th, तो दीज आर स्टैंडर्ड मींस लेवल, ये लेवल है मतलब, ये तो ये लेवल मतलब इसके एक ही लाइन में होते हैं सारे, ठीक है। तो अ डेटा स्ट्रक्चर इज सेड टू बी लीनियर इफ इट्स एलिमेंट्स फॉर्म अ सीक्वेंस देर आर फॉलोइंग टाइप्स। तो ये मतलब क्या होता है, ये सीक्वेंस में फॉलो करते हैं, ठीक है, एक मैंने जैसे पहले ही बोला था आपको। तो ये जो इनके टाइप्स हैं, ये हैं स्टैक, क्यू, लिंक लिस्ट। स्टैक और क्यू एक तरह से मतलब प्रॉड एक्सप्लेनेशन तो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अगर यहाँ हम उसको समझते हैं सिंपली, तो बस प्लेट देखें, प्लेट होती है, प्लेट उसको हम ऊपर तले जमाते हैं एक दूसरे से, प्लेट, तो सबसे लास्ट में जो प्लेट होती है, सबसे लास्ट की जो प्लेट होती है वो प्लेट सबसे पहले उठाई जाती है। तो इसी तरह से ये जो डेटा, जो हम इसको डेटा को जो हम ऑर्गेनाइज करते हैं या फिर उसको हम उसको मैनेज करते हैं, तो इसमें यही होता है कि जो सबसे लास्ट में जो डेटा मतलब स्टोर होता है वो डेटा सबसे पहले रिमूव होता है, ठीक है। और क्यू के अंदर जस्ट इसका उल्टा है, जैसे कि बस होती है, बस लाइन होती है, बस होती है, स्टॉप जो स्टॉप होता है बस का, स्टॉप बस के अंदर जो स्टॉप होता है, स्टॉप जो होता है स्टॉप बस में, वहाँ पर जब लाइन लगती है, जो मतलब कि जो सबसे पहले आके खड़ा होता है वो सबसे बाद में, वो सबसे पहले जाता है, सॉरी, जो सबसे पहले आके खड़ा होता है वो लाइन में सबसे पहले बस के अंदर एंटर होता है। तो ये जो प्रोसेस है यानी ये जो मेथड है, ये मेथड किसका होता है, ये क्यू का होता है। लिंक लिस्ट का आप ऐसा समझ लो कि लिंक लिस्ट के अंदर क्या होता है, नोड होते हैं, जैसे कि मतलब एक लिंक लिस्ट में, जिसमें नोड में क्या होता है, एक तो होता है डेटा उसका, उस नोड का, और जो पहले प्रीवियस वाला जो नोड होता है, नोड के अंदर क्या होते हैं, दो मतलब एक नोड होता है, नोड में दो ब्लॉक होते हैं, जैसे दो या तीन ब्लॉक, तो फर्स्ट वाला जो ब्लॉक होगा वो उससे पहले वाले जो नोड का यानी प्रेसिडिंग जो नोड है उसका एड्रेस होगा उसके अंदर, और आगे वाले में आगे उससे नेक्स्ट वाले का होगा। तो इस तरह से ये होता है नॉन लीनियर। अब देखो, नाउ नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर, दीज आर मल्टी लेवल डेटा स्ट्रक्चर, एग्जांपल ऑफ नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर आर जनरली टू टाइप्स के होते हैं, ये मैं बताऊँ आपको। एक होता है ट्री और ग्राफ। अब ट्री और ग्राफ की बोल रहे हैं इसको,
एक्चुअली क्या है कि जो इनका जो डेटा स्ट्रक्चर होता है ना, जब इसको अपन मैनेज करते हैं तो मैनेज करने में क्या होता है, जैसे ट्री की लीव्स होती है ना, ब्रांचेस, ब्रांचेस में लीफ होती हैं, फिर और ब्रांच होती हैं, उसकी और ब्रांच होती हैं, तो इस तरह से क्या होता है ट्री का जो जब डेटा ऑर्गेनाइज करते हैं हम, तो उसमें ब्रांचेस के अकॉर्डिंग क्या होता है वो डेटा आगे फर्दर परफॉर्म किया जाता है, है ना। इस तरह से ग्राफ है, हम जब हम जनरल ग्राफ ही बनाते हैं, आप देखते होंगे उसके अंदर उसकी दो वैल्यूज़ होती हैं, एक एक्स एक्सिस पे और एक वाई एक्सिस पे, इस तरह से। तो उनको हम कैसे मैनेज करते हैं कि एक्स के एक्स जो एक्स वाले पोर्शन के अंदर वाई की कितनी वैल्यू है, यानी टू वाले में उसकी कितनी वैल्यू है, सॉरी। तो इस तरह से हम लोग इसको क्या करते हैं, मैनेज करने लग जाते हैं। अब देखो, नाउ ऑपरेशंस ऑन डेटा स्ट्रक्चर। देखो, सी द बेसिक ऑपरेशन दैट आर परफॉर्म्ड ऑन द डेटा स्ट्रक्चर आर एज फॉलोज। इसमें सिक्स टाइप्स के ऑपरेशंस होते हैं, देर आर सिक्स टाइप्स ऑफ ऑपरेशन विच आर परफॉर्म्ड इन द डेटा स्ट्रक्चर। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टेक इंसर्शन। इसमें कुछ ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें कोई ऑर्डर के अकॉर्डिंग नहीं रखा कि पहले इंसर्शन होता है, फिर डिलीशन होता है, सर्चिंग, इस तरह से नहीं है। ये तो जनरली वे में दे दिया, तो उसको आपको बस छोटी छोटी सी चीज़ों को भी, लाइनों को पढ़ के, एक नॉर्मल एक इंट्रोडक्शन पार्ट, जब भी तो हम इसको कह रहे हैं कि दिस इज द इंट्रोडक्शन पार्ट। इंसर्शन मीन्स, आप वर्ड से ही समझ लोगे इंसर्शन का मीन क्या होता है। इंसर्शन का मीन होता है कि ऐड अप करना, किसी चीज़ को ऐड करना, ठीक है। इफ़ यू वांट टू ऐड न्यू डेटा इन यूअर एग्जिस्टिंग डेटा, मतलब कोई रिकॉर्ड है, सपोज़ करो हमारा स्कूल है, तुम्हारी क्लास है, तुम्हारी क्लास के अंदर कोई स्टूडेंट है, मान लो 15 स्टूडेंट है टोटल, ठीक है, आईटी के अंदर। अब मान लो एक नया स्टूडेंट और आता है, तो उसमें एक डेटा को हमको स्टोर करना होगा, इंसर्ट करना होगा। अब मान लो ऑलरेडी तुम्हारे, तो वो जो इंसर्शन जो होता है ना, वो जो इंसर्शन इंसर्ट कर रहे हैं डेटा को, इसी तरह से जो हमारे ऑर्गेनाइज डेटा होते हैं ना, उस डेटा के अंदर इंसर्शन का जो प्रोसेस होता है, वो ही क्या कहलाता है, इंसर्शन कहलाता है। दूसरा है डिलीशन। डिलीशन ये है कि हमारे वही, जैसे कि मैंने तुम्हें पहले बताया कि एग्जिस्टिंग जो भी हमारे पास ऑलरेडी रिकॉर्ड है या फाइल है, उसमें से कोई डेटा हमें डिलीट करना है, तो वो डेटा जो डिलीट करने का जो ऑपरेशन होता है, वो क्या कहलाता है, डिलीशन ऑपरेशन कहलाता है। तीसरा है सर्चिंग। सर्चिंग में ये है कि हम सर्च करते हैं डेटा को, व्हेन वी सर्च स्पेसिफाइड डेटा फ्रॉम योर, जैसे मान लो मुझे तुम्हारी क्लास है, क्लास के अंदर एक सब स्टूडेंट्स के नेम है, मुझे मान लो मेरे जो डेटा मैंने जो बना रखा है, जो मेरा डेटा है, उसमें मुझे क्या सर्च करना है, इबादुर का नाम सर्च करना है। तो इबादुर जो नाम है, इबादुर का नाम मैं लिखूँगा उसके अंदर, जब सर्च करने का होगा तो वहाँ पर इबादुर नाम लिखूँगा, तो वो सर्च करके मुझे डेटा मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि स्पेसिफाइड डेटा है वो एक तरह से, ओके। ट्रांसवर्सल का मतलब हो गया कि डेटा को प्रोसेस करना है, कि मतलब किस तरह से डेटा को प्रोसेस हो रहा है। फिफ्थ है सॉर्टिंग। सॉर्टिंग ये है, सॉर्टिंग अरेंजिंग द डेटा, मतलब अरेंज करना डेटा को, क्या स्ट्रक्चर स्पेसिफाई ऑर्डर, मतलब एक ऑर्डर के अंदर, यानी असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में, यानी भाई सबसे पहले क्या आना चाहिए कि ये मतलब आपकी एज वाइज इसको हम इसको अगर हम इसको मतलब स्पेसिफाई करते हैं, यानी अरेंज करते हैं, तो एज वाइज कैसे चाहिए कि भाई सबसे ज़्यादा उम्र का सबसे पहले आएगा, फिर उससे छोटा, फिर ये, तो एक अरेंज करना हो गया ना ये, तो ये वाला जो ऑपरेशन होता है ना, ये कहलाता है सॉर्टिंग। उसके बाद है मर्जिंग। तो मर्जिंग का क्या होता है कि मर्ज करना, मतलब वही, मतलब जनरली इंसर्शन और मर्जिंग को अगर आप कहें ना, तो थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं ना कहीं सेम है, लेकिन यहाँ देखो थोड़ा सा अलग क्या करती है इस चीज़ को, उसको डिस्टिंग्विश क्या करता है, कंबाइनिंग एलिमेंट्स ऑफ टू सिमिलर डेटा स्ट्रक्चर टू फॉर्म अ न्यू डेटा। मतलब जब सिमिलर डेटा स्ट्रक्चर होते हैं, उसको हम इसको कंबाइन करते हैं, तो डेटा स्ट्रक्चर कहलाता है, मतलब वो मर्जिंग ऑपरेशन कहलाता है। अब देखो एल्गोरिदम, नेक्स्ट टॉपिक है योर एल्गोरिथम। देखो, इट इज़ सेड दैट एक राइटर हुए हैं, ठीक है, हाँ, एक राइटर हुए हैं नेम निकोलस वर्थ, ही रोट अ बुक क्रिप्स, इन दैट बुक ही मैंशन व्हाट अ कंबाइनिंग ऑफ एल्गोरिथम एंड डेटा स्ट्रक्चर मैक्स प्रोग्राम। क्या मतलब इस बात का, मतलब ये है कि जो कंबाइन करते हैं हम किसको, डेटा को, डेटा स्ट्रक्चर को और एल्गोरिदम को, तो एक प्रोग्राम बन जाता है ना। अब ये मत कहना कि प्रोग्राम भी बताओ, मैंने बताया पहले कि प्रोग्राम इज़ अ कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शन, जितने भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं, या आप कह सकते हो कि उसको, उसके जो कलेक्शन होता है वो क्या कहलाते हैं, सब इंस्ट्रक्शन कुछ भी हो सकते हैं, कैरेक्टर भी हो सकता है, नंबर्स भी हो सकते हैं,
कुछ भी हो सकता है। तो अब यहाँ देखो, एन एल्गोरिथम इज़ अ फाइनाइट सेट, मतलब देखो फाइनाइट सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन रिटन इन ऑर्डर टू अकम्प्लिश इन अ सर्टेन प्री डिफाइंड टास्क। एल्गोरिथम इज़ नॉट अ कम्प्लीट कोड और प्रोग्राम, इट इज़ जस्ट अ कोर लॉजिक और सॉल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम विच कैन बी एक्सप्रेस आइदर एज एन इनफॉर्मल हाई लेवल और डिस्क्रिप्शन एज सूडो कोड और यूजिंग अ फ्लो चार्ट। एन एल्गोरिथम इज सेट टू बी इफिशियंट एंड फास्ट इफ इट टेक्स लेस टाइम टू एग्जीक्यूट कंज्यूम लेस मेमोरी स्पेस। देखो मैं इस पर, ये जो कॉम्प्लेक्सिटी वाला जो टॉपिक है, मैंने तुम्हें कितनी बार, मैं उसको मतलब नहीं, मैं खुद को याद नहीं मैंने तुमसे कितनी बार डिस्कस कर लिया कि भाई हम लोग जो लगातार साइंटिस्ट और प्रोग्रामर्स इस बात की कोशिश में लगे रहते हैं कि कैसे कैसे कॉम्प्लेक्सिटी को कम किया जाए, किस तरह से कम किया जाए, स्पेस की भी और टाइम की भी। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मैंने तुम्हें बताया ही है, पहले मैंने बता चुका हूँ कि जो अमाउंट होता है मेमोरी का, अमाउंट मेमोरी वो कितना रिक्वायर कर रही है, जितना कम अमाउंट रिक्वायर करेगी उतना ही अच्छा तुम्हारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा और टाइम भी कम लेगा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने में। तो यही सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग होती है, कोई भी प्रोग्राम कब अच्छा होता है, जब उसका टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लीस्ट होती है, यानी कम होती है। ओके, सो इट्स स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, इट्स अमाउंट ऑफ मेमोरी स्पेस रिक्वायर्ड बाय द एल्गोरिथम ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इट्स एग्जीक्यूशन। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मस्ट बी taken seriously for multi-user system and in situation where limited memory is available. An algorithm generally requires space for following components. ठीक है, तो ये कुछ तरह के कुछ components हैं जो use होते हैं इसके अंदर, जैसे कि instruction space हो गया, it's the space required to store the executable version of the program. This space is fixed but varies depending upon the number of lines of a code in the program. Data space, it's the space required to store all the constant variable values. मतलब क्या है कि इसमें ये जो स्पेस होता है ना, इसके अंदर सारे जो डेटा का जो कॉन्स्टेंट होते हैं, जो वेरिएबल वैल्यू होते हैं, वो सबको कवर किया जाता है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज़ अ वे टू रिप्रेजेंट अमाउंट ऑफ टाइम नीडेड बाई द प्रोग्राम टू रन टू कम्प्लीशन। मतलब जो प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कम्प्लीट होता है ना, उसमें कितना टाइम उसके अंदर लग रहा है, ये सब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पे डिपेंड करता है। तो देखिए, ज़्यादा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होना, मतलब ज़्यादा टाइम का लेना एग्जीक्यूशन में, ये प्रोग्राम के लिए अच्छा नहीं होता है। अभी तुम मान लो जैसे कि एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, तो उसमें अगर आपने कोई प्रोग्राम बनाते हो, कोई भी एक सॉफ्टवेयर बनाते हैं, ठीक है, इफ़ यू मेक अ सॉफ्टवेयर, देन इस चीज़ का तुम्हें ख्याल रखना पड़ेगा कि इसमें इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी दोनों ही कम होना चाहिए। अब इसमें कम कैसे होगी, ये कम होती है डेटा से, कि आप किस तरह का डेटा यूज़ कर रहे हो, वो कितनी मेमोरी को बर्न कर रहा है, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं, समझ गए। उसके बाद नेक्स्ट है तुम्हारा, बस ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज़ मोस्ट कॉमनली एस्टिमेटेड बाय द काउंटिंग द नंबर ऑफ एलिमेंट फंक्शन परफॉर्म बाय द एल्गोरिथम। मतलब क्या है, ये सब किससे कैसे परफॉर्म होती हैं, सब एल्गोरिथम से। सपोज़ करो तुम जब कोई प्रोग्राम बनाते हो ना, तो वो प्रोग्राम बनाने में तुम्हें अपने, जैसे मान लो तुम्हारा कोई प्रोजेक्ट मैनेजर है, तो प्रोजेक्ट मैनेजर को तुम अपना प्रोग्राम जाके कभी नहीं दिखाओगे, वापस देगा वो आपसे, यूँ कहेगा जाओ राइट योर एल्गोरिथम, व्हाट आर यू डूइंग, व्हाट आर यू परफॉर्मिंग, then you will have to write your algorithm, okay, and then you will have to submit, ठीक है, you will have to submit to your project manager, और फिर वो project manager सिर्फ उस algorithm को के basis के ऊपर तुम्हारे program को okay करेगा कि भाई हाँ, कितनी, वो उसी से समझ जाते हैं। तो program कभी code, जो code हम जो लिखते हैं ना program में, वो code कभी कोई नहीं check करता। So your chapter is complete now. Some important questions are given in your exercise. I leave it to you that you will have to complete this chapter, the answers of this chapter, and you will have to send to me answers, and when you come to school and I will check it, okay? So okay, and next chapter we will discuss in next class. Okay, thank you.